नहीं उठता। ये देख रही है कि जग रहा है, सो रहा है, क्या कर रहा है। तभी ये चली जाती है। तभी वहाँ से एक लड़की और आती है। तो ये पैसे को देखकर कैसे करती है। अब ये लड़की पैसे भी ये भी चुरा के चली जाएगी। देखो, ये पैसे लेकर भाग गई। तभी वहाँ से शीला आती है। वो पैसे देखकर चौंक जाती है। अरे ये क्या हुआ मालिक। अरे मालिक तो बेहोश पड़े हैं। उठो मालिक उठो। ये मालिक को उठाती है। तभी मालिक कहता है मुझे क्या हो गया। तभी शीला कहती है आप धरती पे पड़े थे, आपको चक्कर आ